और ये आपको पड़ जाएगा 2,10,00,000 रुपए का। सॉरी, अच्छा 2-10 के हिसाब। एक सेकंड 2,10 का नहीं जी, 2,10 की डिमांड तो पहले थी। अब ये आपको पड़ जाएगा 2,35। अरे भाई साहब क्या बात कर रहे हो? अभी आपने मेरे को 2-10 का बताया, ये 2,35 का। चलो 2,35 का आप मुझे बताओ टोकन में फिर। क्या चीज? अच्छा ये भाई साहब 2,35 के जमाने तो कब के चले गए। अच्छा चलो आपके लिए बेस्ट लगा देता हूं मैं 2,50। बेस्ट यार आपके लिए है जी, यस या नो?